ଏବେ ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ପାଣିପାଗ ଜନିତ ଏକ ବିଶେଷ ସୂଚନା ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାହା ସୂଚନା ମିଳିଛି 24 ଘଣ୍ଟାରେ ଲଘୁଚାପର ରୂପ ନେବ ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟ। 26 ତାରିଖ ଯାଏଁ ଓଡ଼ିଶାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାକୁ ସମ୍ଭାବନା ରଖି ଆଞ୍ଚଳିକ ଜଳବାୟୁ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ଓଡ଼ିଶାରେ କେତେକ ଜିଲ୍ଲା ପାଇଁ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି ହୋଇଛି। ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଓଡ଼ିଶାରେ କେଉଁ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ମାତ୍ରାରେ ବର୍ଷାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ତାହେଲେ ଭିଡ଼ିଓରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅପଡେଟ୍ ପାଇପାରିବେ। ତା ପୂର୍ବରୁ वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऊपर ऑन कर रखंतु, जहां न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलतु खबर ऊपर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जा सूचना मिली अधिक घनीभूत होउछि बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा घूर्ण्णिबलय। आगामी 24 घंटे यह लघुचाप रूप नेब बोली जना पड़िछि। प्रभाव में आगामी 26 तारिख जाए ओडिशा रे प्रबल वर्षा लागि रहिबो। 24 घंटे बिजली घड़घड़ी सहित अधिकांश जिले में वर्षार संभावना रही, जहाँ जमापड़ी हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होगा बोली जमापड़ी। गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही, विशेषकर उत्तर ओडिशा और दक्षिण वर्षा प्रभाव में अधिक रहिबो। आसंता 24 घंटा मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, नयगढ़, खोर्धा, पुरी, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज, जाजपुर यही सबु जिले में 19 जिला को प्रबल वर्षा को नहीं येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेपरी मंगलवार 25 जिला गंजाम, गजपति, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, नुआपड़ा, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा और जाजपुर जिला को येलो वार्निंग जारी कर दैछि। सेपरी मंगलवार ठारू आरंभ होइछि मौसमीर प्रत्यावर्तन प्रक्रिया। आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंती, आपनक अंचल रे वर्षार परिमाण केउ भली रहिछि वीडियो रो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतु। तेबे आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रहितबा बेले ओडिशा रे आज पई 15टी जिला पई येलो वार्निंग जारी करछि। सेही जिला गुड़िक मध्य होइछि गंजाम, गजपति, कंधमाल जिला, कलाहांडी, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, नुआपड़ा, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा और जाजपुर जिला को प्रबल वर्षा को नहीं येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेपरी आज पई एही सब जिल्ला रे अलर्ट जारी होछि, सेति पई आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंती, आपनक अंचल रे वर्षार परिमाण केमल रहिछि वीडियो रो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतु। तेबे यह थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करते मानक सहित वीडियोटी को अधिक अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टिको आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऊपर ऑन कर रखंतु, न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो पाई परिबे। रिपोर्ट मिलन ओडिशा।